सितमगर हम तुम खूब पहचानते हैं और तुम्हारी अदाओं को हम जानते हैं। कौन सी अदाएं? सुनिएगा। मोहब्बत में उलझाने वाले, मोहब्बत में उलझाने वाले, हमें जिंदा रहने दे, हमें जिंदा रहने दे। एक नई से आगे बोलती हूँ, हमें जिंदा रहने दे ऐ मुरली वाले, हमें जिंदा काली काली अलकों के फंदे उड़ा ले, काली काली अलकों के फंदे उड़ा ले, हमें जिंदा रहने दे ऐ मुरली वाले, हमें जिंदा रहने दे मुरली वाले, मुरली वाले। वो क्या कहता है बिहारी जी से, सुनिए। ये रंगीले नैना तुम्हीं को मुबारक, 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 ये मीठे मीठे नैना तुम्हीं को मुबारक, ये मीठे मीठे नैना तुम्हीं को और ये मीठे मीठे बहना तुम्हीं को मुबारक। बस मेरा